सो माय डियर फ्रेंड्स, हमारा चैप्टर 8 इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, और आज हम इसको स्टार्ट करते हैं। कुछ फॉर्मूलेज हैं, कुछ हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हैं, और कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को लर्न करने की हमारे पास ट्रिक है। सपोज दैट फर्स्ट होता है हमारा साइन थीटा इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। साइन थीटा इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। सेकेंड, साइन थीटा का अपोजिट वैल्यू क्या होता है? कॉसेक थीटा होता है। So, वो क्या होता है? हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर। कॉस थीटा इक्वल टू बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, उसका अपोजिट होता है सेक थीटा। सो सेक थीटा इक्वल टू हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस, एंड टेन थीटा इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन बेस, एंड कॉट थीटा इक्वल टू बेस अपॉन परपेंडिकुलर। इसको हमको लर्न करने के लिए हमारे पास एक शॉर्ट ट्रिक है, जिसको कि हमने बनाया हुआ है। उसको हमने क्या बनाया हुआ है, ये देखिए आप, एक टेबल दिख रहा है। हमने ऐसा बनाया साइन कॉस टेन cosec sec cot। अगर हम if you want to value of sin, so up to downside, if you want to value of cos, so up to downside and 10, right? And suppose that cosec, then down to up. Clear understood? Suppose that sin theta perpendicular upon hypotenuse, cos theta base upon hypotenuse, 10 theta perpendicular upon base, cosec theta hypotenuse upon perpendicular, sec theta hypotenuse upon base, cot theta base upon perpendicular. Clear? Then now we can say that short trick. Trick means papa bole papa hi hi beta. That is a very important trick, very short trick learn for trigonometric ratio. Clear? Then now we take next sine 90 minus theta equal to cos theta. And sine 90 minus theta, sine theta का opposite value होता है 1 upon cosec theta, right? So theta के place पे क्या है 90 minus theta, तो हमने क्या लिखा cosec 90 minus theta equal to cos theta means 1 upon sec theta, clear? Then same, cosec 90 minus theta इसका हो गया, ये हो गया, then cos 90 minus theta equal to sine theta, and sec 90 minus theta equal to cosec theta, tan 90 minus theta cot theta, and cot 90 minus theta equal to tan theta. Then, एक और important formula जिस पे पूरा trigonometry चलता है, tan theta equal to sin theta upon cos theta, and sin square theta plus cos square theta equal to 1. ये आपके लिए बहुत important identity है. Suppose that आपको sin square theta की value चाहिए, ये sin square theta है, यहाँ लिखा, और cos square theta उस side transfer कर दिया तो क्या हो गया 1 minus cos square theta, मतलब identity का हुई sin square theta equal to 1 minus cos square theta. Suppose that if you want cos square theta, then cos square theta same to same now will write, then sin square theta transfer this side, then sin is minus, so 1 minus sin square theta. Clear my dear? तो ये एक identity हो गया. अब next identity हमारा, कौन सा identity हमारे पास? Cosec. अभी two identity और है, जिसके दम पे हम दो identity और तैयार करते हैं. वो मेरे पास identity है, आप लिखिए, ये है आपके लिए. अभी तो हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल भी है, लेकिन हम सबसे पहले ये आइडेंटिटी करते हैं, राइट ना, उसके दम पे. तो हमारे पास है कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस कॉट स्क्वायर थीटा, कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस कॉट स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1. एक आइडेंटिटी हमारे पास ये भी, कॉट स्क्वायर कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस cot square theta equal to 1. So, इसको हम कैसे, अब इसमें से मान लीजिए आपको एक आइडेंटिटी हो गया. अब मान लीजिए किसी ने पूछा cosec square theta क्या होता है, तो माइनस का cot square इस साइड चला गया, तो क्या हो गया cosec square theta equal to 1 plus cot square theta, right? Suppose that cot square theta find करना है, तो minus का cot square side चला गया और 1 को इस side ले आते हैं, तो क्या हो गया cot square theta equal to cosec square theta minus 1. ये हमारे पास इससे भी दो identity बन गई, है ना. अब हमारे पास एक और formula होता है, वो होता है हमारे पास sec square theta minus tan square theta, sec square theta minus tan square theta, sec square theta minus 10 square theta equal to 1. अब इससे भी हम
दो आइडेंटिटी बना सकते हैं, एक बना दिया sec square theta equal to 1 plus tan square theta, then second minus tan square theta उस side कर दीजिए, तो plus में हो गया tan square theta equal to sec square theta minus 1. लगभग trigonometry इन सारे फॉर्मूलों पर डिपेंड करती है. अब आते हैं हम trigonometric table जिसमें कि theta की value फाइंड करना होता है, वो हम कैसे करते हैं वो भी बताते हैं, ठीक है ना. अब देखते हैं अपन ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल और फिर उसके बाद हम एक्सरसाइज शुरू करेंगे. तो सबसे पहले मैं इसको रफ कर देता हूं, देन टेबल हम बनाएंगे. टेबल बनाने का भी सबसे अच्छा तरीका है साइन cos tan, सिंपल. देखो आपको एक चीज लर्न करना पड़ेगी, 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री एंड 60 डिग्री एंड 90 डिग्री, आपके सिलेबस में भी इतना ही है. अब देखिए sin और ये cos और ये tan, आपको सबसे पहले 0 1 एंड 0 लर्न करना है. अब 0 और 1 के बीच में क्या आता है, 1 अपॉन 2, 2 में आप रूट लगा दीजिए, फिर रूट 3 अपॉन 2 एंड 1, बस इतना आपको लर्न करना है. इसके बाद आपको सब ऑटोमेटिक मिलता चला है. 1 यहां से उल्टा लिख दिया 1, फिर ये रूट 3 अपॉन 2, उसके बाद क्या 1 अपॉन रूट 2, फिर क्या लिखा हुआ है 1 अपॉन 2, फिर क्या है 0, ठीक है. अब हाउ टू गेट tan 30 डिग्री, तो tan 30 वी नो दैट वन आइडेंटिटी, एक मैं निकाल के बता देता हूं आपको कैसे आएगा. tan थीटा इक्वल टू क्या होता है हमारे पास, sin थीटा अपॉन cos थीटा, ये होता है हमारे पास, ठीक है. थीटा के प्लेस पे क्या है 30, तो हमने लिखा tan 30 का वैल्यू लाना ना, tan 30 इक्वल टू थीटा मींस 30, sin 30 अपॉन cos 30, राइट. अब sin 30 वैल्यू 1 अपॉन 2, दिस इज 1 अपॉन 2 एंड cos 30, cos 30 का वैल्यू कितना है रूट 3 अपॉन 2, सॉल्व बाय रेसिप्रोकल means 1 upon 2 into 2 upon root 3, 2 to cut, then this is 1 upon root 3, तो ये क्या आ गया 1 upon root 3, इसी टाइप से हम इसको कर देंगे तो root 2 cut, then 1, then इसको कर देंगे तो क्या हो गया root 3 बचेगा, and this is not defined, कुछ books में लिखा है not defined, कुछ में infinitely लिखा है, right, so clear. इस तरीके से आप ये टेबल लर्न कर सकते हैं. और एक बार सभी को फिर से बसंत पंचमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं. और हम अभी शुरू करते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज 8.1. जब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, गुड नाइट.